नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। दोस्तों, इस तरह का एलईडी टीवी आपका पास नो साउंड का प्रॉब्लम लेके आता है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, इस तरह का स्पीकर को चेक करना चाहिए। इस तरह का स्पीकर के लिए भी नो साउंड का प्रॉब्लम होता है। और जो यहाँ पे है एक ऑडियो आईसी, इसके लिए भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है। और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आपको यहाँ पे मिलेगा, ये जो सॉकेट है, इस सॉकेट में 12 वोल्ट का जगह 7 या 8 वोल्ट मिलेगा। अगर आपको इस तरह का 7 या 8 वोल्ट मिलता है तो ये जो कैपेसिटर है इसे चेंज कर देना चाहिए। इसे चेंज करते ही आपको यहाँ पे 12 वोल्ट प्रेजेंट मिलेगा। जब 12 वोल्ट प्रेजेंट मिलेगा तो इसका जो नो साउंड का प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा।